अरे अरे बच्चों, ये क्या, ये देखो यहाँ पे तो ये दोनों एक कंचों में खेल रहे हैं। अरे अरे, ये कंचों में क्यों खेल रहे हैं? अरे अरे बच्चों, चलो चलो देखते हैं और पता करते हैं। अरे ये क्या, इनके पास तो ये टाइगर्स आ रहा है। अरे बच्चों ये देखो, ये टाइगर्स तो इनको खाने आ रहा है। अरे अरे प्यारे बच्चों, ये देखो इस टाइगर ने तो इन दोनों को गिरा दिया और ये तो टाइगर इनको खा के भाग गिरा है। अरे अरे प्यारे बच्चों, ये देखो ये टाइगर तो भाग गया। अरे अरे, ये टाइगर कहाँ जा रहा है? प्यारे बच्चों ये तो चला गया, लेकिन इनको यहाँ पे क्यों छोड़ गया? और ये क्या, इधर तो तीन तीन टायर्स डले हुए हैं, एक दो तीन। प्यारे बच्चों ये टायर्स किसके टायर्स हैं? चलो चलो पता करते हैं। अरे अरे बच्चों, ये कहाँ गए? और ये टायर्स यहाँ पे डले हैं, ये लोग कहाँ पे गए? अरे अरे, ये क्या, ये तो एक ट्रैक्टर की ट्रॉली में लेटे हैं। अरे ये जानवर तो इनको पकड़ के ले जा रहा है। अरे प्यारे बच्चों, ये जानवर इनको कहाँ पकड़ के ले जा रहा है? अरे अरे, ये ट्रैक्टर में लोड करके कहाँ ले गया? चलो चलो हल्क भाई से मदद मांगते हैं। चलो प्यारे बच्चों, अरे हल्क भाई हमें जल्द से जल्द ले चलो, क्योंकि तुम्हारे दोस्त है ना, वो एक जानवर को पकड़ के ले गए हैं। अरे अरे, जानवर उनको पकड़ के ले गया है। प्यारे बच्चों, हल्क भाई को लेके चलते हैं और इन टायर्स को इस ट्रॉली में लोड कर लेते हैं। चलो चलो प्यारे बच्चों, ये देखो इन तीनों टायर्स को लोड कर लिया हमने। अरे हल्क भाई जल्दी जल्दी चलो, वरना वो जानवर हमारे दोस्तों को खा लेगा। प्यारे बच्चों चलो चलो, हल्क भाई तो ट्रैक्टर को लेके चल रहे हैं। अरे अरे रुको रुको रुको, जल्दी जल्दी चलो। प्यारे बच्चों ये क्या, यहाँ पे तो कैप्टन अमेरिका और थॉनस बैठे हुए हैं, लेकिन ये क्या, यहाँ तो मोस्टर ट्रक टूटा हुआ है और कुछ टायर मिट्टी के नीचे दबे हुए हैं। अरे अरे, ये किसके टायर्स हैं? प्यारे बच्चों चलो चलो पता करते हैं। सबसे पहले इधर देखते हैं, ये क्या, इधर तो एक ट्रक पलटा हुआ है और उसके तो टायर्स भी टूटे हुए हैं। अरे बच्चों ये जेसीबी भी टूटी हुई है, अरे इसके भी टायर्स टूटे हुए हैं। प्यारे बच्चों चलो चलो, कैप्टन अमेरिका और थॉनस को इधर साइड से बैठा देते हैं। बहुत अच्छे, ये देखो ये तो हमारे ट्रक के टायर हैं। प्यारे बच्चों चलो चलो, इस ट्रक के टायर्स को इसमें सेट कर देते हैं। बहुत बढ़िया। प्यारे बच्चों चलो चलो, सभी ट्रक के टायर्स को हमने ट्रक में लगा दिया। अरे बच्चों ये देखो, ट्रक तो बन के रेडी हो गया। चलो चलो इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं। चलो बच्चों ये देखो, ये मोस्ट ट्रक के टायर्स गड़े हुए हैं। अरे ये तो एक मोस्ट ट्रक का टायर है। प्यारे बच्चों इसको बाहर निकाल के रख लेते हैं। अरे एक ये रहा मोस्ट ट्रक का टायर, इसको भी रख लेते हैं। प्यारे बच्चों ये भी एक मोस्ट ट्रक का टायर है। चलो चलो, तीन तीन मोस्ट ट्रक के टायर हो गए। अरे ये रहा एक और मोस्ट ट्रक का टायर। प्यारे बच्चों लगता है इस मोस्ट ट्रक के टायर्स हैं ये। चलो चलो, सभी टायर्सों को इस मोस्ट ट्रक में सेट कर देते हैं और मोस्ट ट्रक को ठीक कर देते हैं। लेकिन बच्चों अभी तो एक टायर तो हमारे ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड है। चलो चलो इसको भी हम लगाएंगे। लेकिन ये टायर्स किसके हैं? चलो बच्चों इस टायर्स को अपने मोस्ट ट्रक में लगा लेते हैं। अरे हल्क भैया तुम रुक जाओ। अरे बच्चों हमें तो लेट हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे वो जानवर हमारे दोस्तों को पकड़ के ले गया है। चलो इन टायर्स को अपने ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड कर लेते हैं। बहुत अच्छे, चलो चलो इनको भी लोड कर लेते हैं। बहुत बढ़िया। अरे प्यारे बच्चों चलो चलो, जेसीबी के टायर्स को लगा देते हैं। अरे अरे जेसीबी तुम्हारे टायर्स को फेट करके रख देते हैं। प्यारे बच्चों ये देखो, जेसीबी के टायर्स को तो लगा दिया, लेकिन इसका एक टायर्स कहाँ गया? चलो चलो इस जेसीबी के टायर्स को यहाँ पर लोड करके रख दिया। अब इसको लेके चलते हैं प्यारे बच्चों। अरे अरे थॉनस तुम यहाँ बैठ जाओ। प्यारे बच्चों कैप्टन अमेरिका को ट्रॉली में बैठा के आगे भेज देते हैं। बहुत बढ़िया। चलो चलो हल्क भैया जल्दी जल्दी ट्रैक्टर को लेके चलो और जल्दी जल्दी पता करो कि वो जानवर हमारे दोस्तों को कहाँ ले गया है। जल्दी जल्दी चलो। अरे बच्चों बच्चों ये क्या, थॉनस तो आगे बैठ गया है। अरे अरे ये क्या, देखो बच्चों यहाँ पे तो टायर्स डले हुए हैं और सुपर ट्रैक्टर भी डला हुआ है, लेकिन इसके तो टायर टूटे हुए हैं। इधर ये क्या, मिट्टी के नीचे कुछ दबा हुआ है। प्यारे बच्चों ये क्या दबा हुआ है? अरे अरे इधर तो एक ट्रक टूटा डला है, लेकिन यहाँ पे तो एक टायर्स भी डला हुआ है। अरे ये क्या, यहाँ तो एक टेम्पो भी टूटा हुआ है। अरे बच्चों ये देखो, ये तो टेम्पो की छतरी है। अरे अरे चलो चलो इस टेम्पो की छतरी को लगा देते हैं। बहुत बढ़िया। लेकिन बच्चों ये देखो, इस ट्रक की ट्रॉली तो ये रही। चलो चलो इस ट्रॉली को इसमें सेट कर देते हैं। बहुत बढ़िया। ये देखो प्यारे बच्चों, ट्रैक्टर की ट्रॉली तो बन के रेडी हो गई। अरे चलो इसकी ट्रॉली को भी बनाना होगा ना। अरे बच्चों चलो चलो इसको निकाल के उस ट्रक में लगा देते हैं।
और ट्रक को बन के रेडी कर देते हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो ट्रक तो बन के रेडी हो गया और ये तो चलने के लायक भी हो गया, लेकिन इस सुपर ट्रैक्टर के तो टायर टूटे हुए हैं। प्यारे बच्चों, ये क्या, मिट्टी के नीचे तो मोस्टर ट्रक दबे हुए हैं। ये देखो, ये भी मोस्टर ट्रक है। अरे बच्चों, ये तो एक मिलिट्री टैंक है। प्यारे बच्चों, मिलिट्री टैंक और मोस्टर ट्रक तो मिट्टी के नीचे दबे हुए थे। चलो बच्चों, इनके टायर्स को लगा देते हैं। अरे अरे, ये तो हमारे जेसीबी का टायर है। प्यारे बच्चों, चलो चलो जेसीबी को उतारते हैं और जेसीबी के टायर्स को लगा देते हैं, क्योंकि जेसीबी तो बन जाएगी और हमें यहीं पर छोड़ देंगे जेसीबी को। ये देखो प्यारे बच्चों, जेसीबी तो बन के रेडी हो गई। चलो चलो थॉनस, तुम अपनी जेसीबी पे बैठ जाओ। प्यारे बच्चों, चलो चलो इस छोटे क्रेन मशीन की टायर्स को लगा देते हैं। अरे ये रहे हमारे सुपर ट्रैक्टर के टायर। चलो बच्चों, इसके टायर्स को ठीक से ठीक करके लगा देते हैं। अरे अरे, चलो चलो इसके भी टायर्स को लगा देते हैं। देखो बच्चों, ये देखो यहाँ पे तो मोस्टर ट्रक के टायर्स ही नहीं है। चलो बच्चों, ये रहे हमारे मोस्टर ट्रक के टायर्स। चलो प्यारे बच्चों, इन मोस्टर ट्रक के टायर्स को उतार के चलते हैं और मोस्टर ट्रक्स में फिट कर देते हैं। देखो बच्चों, ये देखो मोस्टर ट्रक के टायर्स को तो हमने लगा दिया। देखो देखो प्यारे बच्चों, कितने अच्छे लग रहे हैं ना। अरे अरे बच्चों, ये देखो, ये तो मिलिट्री टैंक के टायर हैं। चलो मिलिट्री टैंक के टायर्स को भी हमने लगा दिया, लेकिन बच्चों, हमें दूसरा भी टायर लगाना है। देखो बच्चों, ये तो बनके रेडी हो गया। चलो चलो इसको एक साइड रख देते हैं। अरे अरे, जल्दी जल्दी चलो हल्क भैया, वरना वो चोर हमारे फ्रेंडों को पकड़ के ले गया है ना जानवर, वो खा जाएगा। अरे अरे, जल्दी जल्दी चलो। प्यारे बच्चों, ये क्या, यहाँ पे तो पाव पेट्रोलों को यहाँ पे उतार दिया उस जानवर ने। ये रहा वो टाइगर, इसने इस ट्रैक्टर के से उन सारे दोस्तों को नीचे उतार दिया। अरे अरे, इस जानवर को इसमें लोड करके आगे ले जाते हैं, वरना ये जानवर फिर से खा जाएगा। प्यारे बच्चों, वो जानवर तो भाग गया, लेकिन ये क्या, यहाँ पे तो छोटे मिनी ट्रैक्टर मिट्टी में दबे हुए हैं। अरे चलो इसको निकाल देते हैं। अरे बच्चों, ये देखो ट्रैक्टर तो निकल गए। ये रहे हमारे दोस्त। प्यारे बच्चों, ये देखो, ये तो बच गए। अरे अरे, आज तो हल्क भैया ने इनको बचा लिया। नहीं नहीं बच्चों, कैप्टन अमेरिका ने इनको बचाया है। अरे चलो चलो हल्क भैया, आज तुम्हारी वजह से हमने इनको बचा लिया, वरना वो जानवर इनको खा जाता। प्यारे बच्चों, ऐसी वीडियो देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब करें।